तो दोस्तों फाइनली न्यू अपडेट के अंदर इंडियन बाइक्स ड्राइविंग 3D के अंदर जेट सिकी ऐड हो चुकी है। इस वाली वीडियो के अंदर मैं आप लोग को जेट सिकी का चीट कोड बताने वाला हूं। पहली बात तो इसका चीट कोड नहीं है, इसकी एक फ़ाइल होती है। पूरे यूट्यूब पर आप लोग को बताएंगे कि इसका चीट कोड होता है, वो सब झूठ बोलते हैं। इसकी फ़ाइल होती है, जो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, वहाँ से आप लोग को फ़ाइल मिलेगी। फिर डिस्क्रिप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप लोग को ये फ़ाइल ऐसे खुल जाएगी। फिर ऊपर डाउनलोड वाला बटन है, डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद ना आपकी फ़ाइल डाउनलोडिंग होने लगेगी। ये सिर्फ 300 KB की फ़ाइल है, इसको डाउनलोड कर लेना है आप लोग को। डाउनलोड करने के बाद ना आप लोग को इंडियंस बाइक ड्राइविंग 3D ओपन कर लेनी है। यहाँ पर मेरी फ़ाइल डाउनलोड हो चुकी है, तो जल्दी से इंडियंस बाइक ड्राइविंग 3D ओपन कर लेते हैं। जल्दी से घर से बाहर चलते हैं। बाहर चल के आप लोग को अपना मोबाइल खोलना है। मोबाइल खोलने के बाद ना आप लोग को RGS मेन्यू पर क्लिक करना है, फिर लोड पर क्लिक करना है। लोड पर क्लिक करने के बाद ना आप लोग की फ़ाइल खुल जाएगी। यहाँ पर देख सकते हो मेरी फ़ाइल खुल चुकी है। फ़ाइल पर जेट सिकी पर क्लिक करेंगे, जेट सिकी बाइक पर यहाँ पर मेन्यू आ जाएगा। देख सकते हो दोस्तों, मैं यहाँ पर स्पोन अप कर सकता हूँ, खेल सकता हूँ इनको। ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए। ऐसी वीडियोस के लिए कोई भी ऐसे आप लोग को सच नहीं बताएगा जिसे मैंने आप लोग को